वेलकम बैक टू माय चैनल। तो अभी हम मंदिर गए थे और वहाँ से अब हम मेरे को भूख लग रही थी, मतलब पूरी फैमिली को ही भूख लग रही थी, इसलिए हम आए वाजीवा पे। शायद आपको दिख ना रहा हो पर हम वाजीवा पे आए हैं। अब हम ऑर्डर करते हैं, आपको दिखाते हैं कि क्या ऑर्डर करेंगे। तो गाइस हमारा असली मकसद पता है आपको क्या है? हम बाहर इसलिए आए हैं ताकि हम दिशु को ठीक कर सकें, क्योंकि उसकी तबीयत ख़राब हो रही है। आपने वीडियो में देखा ही होगा, तो देखते हैं वो क्या खाती है। दिशु क्या खाएगी? खाना का मन करेगा। अरे आज तेरा ही फेवरेट ऑर्डर होगा, जल्दी बता। चावल मत डालिए। ये हमारी बुखार फैलाने वाली वायरस, इसने सबको बुखार करा है। मेरे भी सिर में दर्द हो रहा है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस अभी तो इसका फेवरेट आया है, मलाई चाप आई है, तो दिखाऊं है ना? टेस्टी लग रहा है ना? अमेजिंग गाइस, देखो कितना टेम्पटिंग लग रहा है, डिलीशियस, मतलब खा जाओ जल्दी से। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब और शेयर तो कर ही देना, ताकि व्यूज़ बढ़ जाए, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है। अगर कर दिया तो थैंक यू।